जय हिंद दोस्तों। यहाँ पे जैसे में आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन दिया हुआ है यदि A/B दे दिया है 5/8 और B/C दे दिया है कितना हमारा 7/8। तो A/C का मान पूछ रहा है कितना होता है। तो चलिए इसको सबसे पहले हम लोग बनाते हैं। कितना है A/B दे दिया है हमारा 5/8 और B/C दे दिया है कितना है 7/8। तो हमसे पूछ रहा है क्या A/C का मान पूछ रहा है कितना होगा। ऑप्शन भी दे दिया 4 को, इसी में से कोई एक न एक होगा। तो देखते तीनों को पहले लिख लेते हैं। इसमें दोनों में कौन है बी, इसमें भी है तो बी इसमें भी, तो बी को रखते हैं हम बीच में। बाकी ए लिख देते हैं A/B/C। और देखिए A/B, तो A/B हमारे कितना है 5/8। तो 5/8 लिख देंगे। और उसके जस्ट नीचे, इसके जस्ट नीचे हमारा B/C का मान दे दिया, तो इसके जस्ट नीचे वो लिखेंगे कितना है B/C का मान, तो 7/8 है, तो लिख देंगे। अब देखिए इससे इसको क्रॉस गुना करेंगे, फिर इससे इसको करेंगे, फिर 8 से 8 को करेंगे गुना, तो फिर मल्टीप्लाई करते कितना कितना हो रहा है। तो 7×5 = 35 हुआ, 8×7 = 56, 8×7 कितना होता है 56 हो गया। ये 8×8 = 64, 8×8 = 64 हो गया। तो हमको चाहिए क्या चाहिए A/C, तो एक A/C चाहिए। तो इसमें ए का मान हमारा कितना है 35 रेशियो हो गया। फिर क्या पूछ रहा है सी, तो सी का कितना निकला है मान, सी का हमारा मान कितना है, नहीं यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हुआ है, 8×8 = 64 होगा। यहाँ पे 8×8 = 64, यहाँ पे कितना होगा 64। तो देखते हैं ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन बी है। तो ऑप्शन बी हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर होगा ऑप्शन बी। और भी क्वेश्चन कमेंट करिए और भी बना के डाला जाए।